हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे जो जैसे कि ओल्ड एज के महिलाएं होती हैं या मेन वोमेन और जो कुछ यंग एज में होते हैं जिनके हड्डियों में प्रॉब्लम हो जाती है और हड्डियां जो चिट टाइम में बोला करती हैं और जो नसों में कमजोरी हो जाती है, तो उसके हम उपचार के लिए आपको कुछ मेडिसिन यानी कैप्सूल बताएंगे। सिर्फ एक कैप्सूल जिसके प्रयोग करने से जो आपके बॉडी में हड्डियों में कमजोरी होगी और हड्डियों में कमजोरी होगी और जो नसें होती हैं वो पतली हो जाती हैं, उनमें दर्द बना रहता है, उसकी वजह से आपको चलने फिरने में बहुत परेशानी होती है। तो दोस्तों, ये जो हमारा कैप्सूल है बहुत अच्छा कैप्सूल है। हड्डियों को मजबूत और नसों को हड्डियों में बहुत ताकत देता है और उसको नसों को मजबूत करता है। दोस्तों, ये हमारी कैप्सूल जाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पे लास्ट तक बने रहिए और आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं जो हमारा ये कार्डिकिन प्लस हमारा कैप्सूल है, इसका जो यूज़ हम बताएंगे, आपको साइड इफेक्ट बताएंगे और डोज बताएंगे। चलो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं। इसका यूज़ तो हम बता चुके हैं, जो यूज़ फिर से हम आपको रिपीट कर रहे हैं। जैसा कि पहले हो गया, आपको हड्डियों को सिर्फ दो काम में काम करता है, दो बीमारियों में ये काम करता है। पहला हो गया, हड्डियों को मजबूत बनाता है, उसमें जो चिकनाहटपन लाता है और जो नसों को मजबूत बनाता है। इससे आपको चलने फिरने और आपके बोन के रिलेटिव कोई प्रॉब्लम होती है वो दूर हो जाती है। अब हम आते हैं इसकी डोज की। ये डोज आपका देखो, इसको आप दिन में एक बार ही लें, क्योंकि जो ताकत कैप्सूल होते हैं नुकसान भी कर सकते हैं। आप इसको दिन एक बार लेते हैं और इसके साइड इफेक्ट ये होते हैं, अधिकतर तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता हमारी बॉडी में, लेकिन जब आप इसे बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, दिन में 2-3 और लॉन्ग लॉन्ग टाइमर तक ज़्यादा नहीं यूज़ करना है, सिर्फ 1 मंथ तक इसको यूज़ करना है और आपकी जो बॉडी में हड्डियों में प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी, नसों की दर्द होगी वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, ये हमारा कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, जो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।